बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। खलीज बंगाल से आने वाले इंतहाई ताकतवर लो प्रेशर सिस्टम के ज़ेरे असर आज से 11 सितंबर तक कराची समेत सिंध के तमाम इलाकों में मानसून की शदीद और सैलाबी बारिशों के हवाले से बड़ी अपडेट के साथ हाजिर हूँ। महकमा मौसम डॉक्टर हनीफ की तातन रिपोर्ट के मुताबिक हवा के इंतहाई शदीद कम दबाव के बायस कराची समेत सिंध के तमाम इलाकों में आज से आने वाले 3 से 4 रोज़ के दौरान कराची, हैदराबाद, सखर, नवाबशाह, लालकाना, बदीन, ठट्टा, थारपारकर, नगर पारकर, उमरकोट, मिठी, इस्लामकोट समेत सिंध के तमाम 100% इलाकों में शदीद और मूसलाधार बारिश का इम्कान है। ताहम इस दौरान मानसून बारिशों के ये सिलसिले वक्फे से आने वाले 3 से 4 रोज़ के दौरान कराची समेत सिंध के तमाम इलाकों में जारी रहेंगे, जबकि इस दौरान कराची समेत सिंध के तमाम इलाकों में बारिश की कुल मिकदार 50 से 100 मिलीमीटर और बाज़ इलाकों में 100 से 200 और 300 मिलीमीटर तक शदीद और तूफ़ानी बारिशों का इम्कान है।